हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इंग्लिश इज़ इजी विद विशाल। तो ये हमारी एरर डिटेक्शन की दूसरी एक्सरसाइज है। यहाँ पे हम लोग फिर से कुछ सेंटेंसेस को प्रैक्टिस करेंगे और उसमें क्या एरर्स है वो डिटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, वो किस रूल पे बेस्ड है ये जानने की कोशिश करेंगे। तो अम, शुरू करते हैं। यहाँ पे आप वीडियो पॉज कर दीजिएगा और सारे क्वेश्चंस को पहले आप खुद से अटेम्प्ट कीजिएगा, उसके बाद एक्सप्लेनेशन सुनिएगा। और ये काम आप हर स्लाइड में कीजिएगा। हर स्लाइड के पहले आप उसको पॉज कीजिए वीडियो को, फिर उसके बाद आप क्वेश्चंस को खुद से अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद एक्सप्लेनेशन सुनिए। चलिए शुरू करते हैं फिर। ही ओनली रोट ऑन वन साइड ऑफ द पेपर। ही उसने लिखा, उसने सिर्फ लिखा ऑन वन साइड ऑफ द पेपर। रोड के ठीक पहले ओनली आया है, तो रोड एक ओनली एक एडवर्ब है जो कि क्वालिफाई कर रहा है रोड को। उसने सिर्फ लिखा किस पर, कहाँ पर, एक साइड के पेपर के एक साइड पर। एक्चुअल में सेंटेंस का अगर यहाँ पे ओनली को हम लोग यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं ही के पहले, ओनली ही रोड, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? अब ओनली किसको क्वालिफाई कर रहा है? ही को। सिर्फ उसने लिखा, ठीक है। अब ओनली को एक बार चलिए यहाँ पे शिफ्ट करके देखते हैं, इस जगह पे, ऑन के ठीक पहले रोड के ठीक बाद। ही रोट ओनली ऑन वन साइड ऑफ द पेपर। अब देखिए सेंटेंस का सेंस ज़्यादा अच्छा बन गया। उसने लिखा सिर्फ एक साइड पर पेपर के, ठीक है। तो इसमें हमारे ए पार्ट में मिस्टेक थी, आपको ओनली इस जगह पे शिफ्ट करना चाहिए, ठीक है। ही रोट, क्योंकि ओनली जो है ऑन को क्वालिफाई कर रहा है, ठीक। ही ओनली रोट ऑन वन साइड ऑफ द पेपर, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस, इट इज़ ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन टू डू हिज utmost टू डिफेंड द हार्डली वन फ्रीडम ऑफ आवर कंट्री, ठीक है। ये सारे सिटीजन्स का ड्यूटी बनती है कि अपना अटमोस्ट, अपना बेस्ट दें, किसके, क्या करने के लिए? डिफेंड करने के लिए हार्डली वन फ्रीडम को, बहुत मुश्किल से कमाई हुई, जीती हुई फ्रीडम को, ऑफ आवर कंट्री, अपनी देश की। देखिए यहाँ पे हार्डली एक वर्ड है, हार्डली। अच्छा, जैसे मैं एक सेंटेंस देता हूँ आपको। सेंटेंस लिखा हुआ है, ही ही वर्क्स हार्डली। वह काम करता है, हार्डली का मतलब होता है ना के बराबर। वह, अगर आपको इस सेंटेंस, ये सेंटेंस गलत है। अगर आपको ये बोलना है कि वो बहुत मेहनत करता है, तो यहाँ पे आपको बोलना चाहिए ही वर्क्स हार्ड, ना कि हार्डली। ओके, तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है। हार्डली मतलब होता है ना के बराबर। जैसे बोलते हैं कि योर प्रेजेंस हार्डली मैटर्स, तुम प्रेजेंट होते हो या नहीं होते हो, हार्डली ना के बराबर मैटर करती है, ऐसे करके। तो यहाँ पे हार्डली वन मैटर नहीं है, ना के बराबर हम लोग ने जीत हासिल नहीं की है। यहाँ पे हम लोग को लिखना चाहिए था हार्ड वन फ्रीडम, ठीक है। मुश्किल से जीती गई, या फिर बहुत ही कठिनाई से, मेहनत के बाद जीती गई फ्रीडम, ठीक है। तो यहाँ पे हार्ड वन फ्रीडम होना चाहिए था। तो इसके हमारे बी पार्ट में मिस्टेक है। ओके, नेक्स्ट, नाइदर ही नॉर आई एम इन रॉन्ग। ओके, इन द रॉन्ग। अच्छा ठीक है, ये सेंटेंस देखिए, नाइदर ही नॉर आई, ठीक है। इस रूल को हम लोग हमेशा पढ़ते आए हुए हैं कि अगर नाइदर नॉर से दो सब्जेक्ट्स अटैच्ड हैं, कनेक्ट किए गए हैं, तो जो वर्ब एग्री करती है वो सेकंड वाले के साथ करती है। ये रूल तो आपको पता होगा, ठीक है। तो अब आई लाया था सेकंड सब्जेक्ट, उसके बाद एम आया, तो ये तो चीज़ तो सही है। मतलब सेंटेंस में क्या नो एरर है? नहीं, सेंटेंस में एरर है प्रीपोजिशन की। नाइदर ही नॉर आई एम ऑन द रॉन्ग, ऑन द रॉन्ग होता है, गलती की है, मिस्टेक की है, तो यहाँ पे हम ऑन लगाते हैं, इन नहीं लगाते हैं। ये मिस्टेक थी यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको फंसाने के लिए दिया गया था क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट, young children should not sit close to the TV set as it affects on their eyes. Okay, young children should not, मतलब यंग बच्चों को नहीं बैठना चाहिए टीवी के सामने, टीवी के बहुत करीब, क्योंकि ये उनकी आंखों को इफेक्ट करता है, ठीक है। अच्छा, बस इसमें नॉर्मल एक सिंपल सी आपको रूल याद करना है। मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा इसके लिए कि अफेक्ट एक ऐसा वर्ब है, इसके बाद कोई प्रिपोजिशन नहीं लगती, एज इट अफेक्ट्स दियर आइज, डेट्स इट, ठीक है। जैसे इसमें एक इंटर भी एक ऐसी वर्ब है, ऑर्डर भी ऐसी वर्ब है, ठीक है। जैसे ही इंटर इन द रूम, नहीं, ही इंटर द रूम, ही इंटर द कॉलेज, ऐसे। ही ऑर्डर फॉर ए कप ऑफ टी, नहीं, ही ऑर्डर अ कप ऑफ टी, डेट्स इट। तो एक कुछ ऐसे वर्ब्स हैं, मैं उसकी एक वीडियो बनाऊंगा जिनके साथ कोई प्रिपोजिशन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो उनमें से इफेक्ट्स भी एक है, इफेक्ट भी। चलिए नेक्स्ट, my sister and her husband broke out when they heard the bad news actually. Okay, my sister and her husband, वो दोनों
ब्रोक आउट, टूट गए, रोने पड़े या कुछ भी, तो व्हेन दे हर्ड द बैड न्यूज़, जब उन्होंने बैड न्यूज़ सुनी, बुरी न्यूज़। अच्छा, ब्रोक आउट, यहाँ पे ये वोकैब्स का क्वेश्चन है एक्चुअली। ब्रोक आउट मतलब होता है जब आप भाग जाते हो, स्केप कर जाते हो, स्केप कर जाते हो, पीई, ठीक है। जब आप स्केप कर जाते हो, कहीं से भाग जाते हो, जैसे मैं बोलूँ कि द प्रिजनर्स ब्रोक आउट ऑफ द सेल या आउट ऑफ द जेल, कुछ भी, ठीक है। तो ब्रोक आउट वो लगता है। अगर आपको फ्रेजल वर्ब यूज़ करनी है ब्रोक वाली, जो कि रोने के सेंस में आए, क्योंकि बैड न्यूज़ सुन के आदमी रोएगा ही, ब्रोक आउट स्केप नहीं हो जाएगा, तो ब्रोक डाउन होता है वो एक्चुअली, ब्रोक डाउन, DOWN, ब्रोक डाउन। माई सिस्टर एंड हर हस्बैंड ब्रोक डाउन व्हेन दे हर्ड द बैड न्यूज़। इसके हमारे सी पार्ट में मिस्टेक थी, सी पार्ट में। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस, हार्डली हैड ही रिटर्न्ड। अच्छा, अभी वो मुश्किल से ही लौट पाया था, देन ही वॉज कॉल्ड अगेन बाय द ऑफिसर, उसको फिर से बुला लिया गया, मतलब ऑफिसर ने उसको फिर से बुला लिया। नाउ, अच्छा, एक तो पहली बात यहाँ इन्वर्जन लगा हुआ है। अगर हार्डली पहले आता है सेंटेंस की शुरुआत में, तो हम लोग क्या करते हैं, हेल्पिंग वर्ब को पहले ला देते हैं। ये जहाँ तो ये रूल सही है, मगर हार्डली के साथ जो एक दूसरा इसका पेयर होता है, हार्डली के बाद व्हेन लगता है, देन नहीं लगता, व्हेन। इस रूल को आप याद रखिएगा, हार्डली, व्हेन, इसके साथ आता है बेयरली, BARELY, बेयरली, और स्कार्सली है, CELY, स्कार्सली, इन तीनों के साथ व्हेन आता है। हार्डली, अच्छा, मगर अगर लिखा हो नो सूनर, नो सूनर, तो फिर यहाँ पे उसके बाद देन लगेगा। हार्डली आया, बेयरली आया, स्कार्सली आया, उसके बाद व्हेन, और नो सूनर आया, उसके बाद देन। इस रूल को आपको याद रखना है, ठीक है। हार्डली हैड ही रिटर्न व्हेन ही वॉज कॉल्ड अगेन बाय द ऑफिसर, तो इसके हमारे बी पार्ट में मिस्टेक है। नेक्स्ट सेंटेंस, इफ आई शैल गेट सम टाइम आई शैल कम टू जू दिस आफ्टरनून। अच्छा, क्या कह रहा है कि अगर मुझे टाइम मिलेगा, मैं आऊँगा जू में, कब, इस आज दोपहर को। अच्छा, ठीक है, यहाँ पे दो के दोनों सेंटेंस कैसे हैं, मतलब फ्यूचर की बात कर रहे हैं दोनों के दोनों, ठीक है। अगर टाइम मिलेगा तो मैं आऊँगा, मगर यहाँ पे आपको याद रखना चाहिए कि जब आप दो के दोनों सेंटेंस को फ्यूचर में बनाते हैं, तो इसका जो इफ़ क्लॉज वाला पार्ट होता है, उसको आप बनाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में, प्रेजेंट इंडेफिनिट में, ठीक है, ये सिंपल प्रेजेंट जिसको बोलते हैं। तो यहाँ सिंपल होना चाहिए था, इफ़ आई गेट सम टाइम, शैल को यहाँ पे रिमूव कर देंगे, डिलीट कर देंगे। इफ़ आई गेट सम टाइम आई शैल कम टू द जू दिस, तो इसमें हमारे ए पार्ट में मिस्टेक थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ओके, इफ़ यू absent फ्रॉम कॉलेज योर नेम विल बी स्टक ऑफ द रजिस्टर। इफ़ यू absent फ्रॉम कॉलेज, अगर आप कॉलेज से absent होते हैं, योर नेम विल बी स्टक ऑफ, आपका नाम निकाल दिया जाएगा, काट दिया जाएगा, ठीक है, स्टक ऑफ द रजिस्टर, रजिस्टर से। अच्छा, ठीक है, यहाँ पे बहुत ही सिंपल सी मिस्टेक है। absent एक ऐसी वर्ब है, एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद सब्जेक्ट का रिफ्लेक्सिव केस आना चाहिए, रिफ्लेक्सिव केस। अब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस आने चाहिए थे। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है, बस आप इतना समझिए कि ऐसे सारे प्रोनाउंस जिनके लास्ट में सेल्फ आता हो, SELF, सॉरी, सेल्फ आता हो, उनको बोलते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस, ठीक है। इफ़ यू absent, तो इसके बाद यहाँ ऐड करना था योर सेल्फ, URSELF। इफ़ यू absent योर सेल्फ फ्रॉम कॉलेज योर नेम विल बी स्टक ऑफ द रजिस्टर, ठीक है। absent के बाद योर सेल्फ, सब्जेक्ट का रिफ्लेक्सिव केस, ठीक है। अगर यहाँ पे ही लगा होता, इफ ही absent हिमसेल्फ आना चाहिए था फिर, ठीक है। इसी तरह एक वर्ब और होती है इंजॉय, इंजॉय मैं बता देता हूँ आपको, ENJOY, ठीक है। जैसे मैंने बोला, सॉरी, सिंगल एल, सिंगल एन, आई इंजॉय फुल स्टॉप, तो ये सेंटेंस गलत हो गया। आई इंजॉय के बाद आपको यहाँ पे लिखना चाहिए माई सेल्फ, अब सेंटेंस सही बन गया। इंजॉय के पास हमेशा, इंजॉय के बाद या एब्सेंट के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अगर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो माई सेल्फ लगा दिया। अब आई इंजॉय द पार्टी लगा दिया आपने, आपने इंजॉय किया क्या, पार्टी, तो अब सेंटेंस सही बन गया, क्योंकि इंजॉय के बाद अब इस सेंटेंस में यहाँ पे आई इंजॉय द पार्टी, यहाँ पे एक इसको ऑब्जेक्ट मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट, each one of the engineers have confirmed the durability of the town hall in Calcutta, so the decision of demolishing it can be ruled out। अच्छा, each one of the engineers, सारे के सारे इंजीनियर्स ने बोल दिया हुआ है
कंफर्म कर दिया हुआ है कि टाउन हॉल में ड्यूरेबिलिटी है, अभी भी वो टिक सकता है, अभी भी वो है ड्यूरेबल है, ठीक है ना, अभी उसको मतलब अभी भी काम चल सकता है उससे, ठीक है, उसको गिराने की ज़रूरत तो उसको जो डिसीजन है किस चीज़ का, उसको डिमोलिश करने का, उसको नस्तो नाबूद कर देने का, गिरा देने का, कैन बी रूल्ड आउट, वो अब इस डिसीजन को रूल आउट कर सकते हैं, इस डिसीजन को हटा सकते हैं, ठीक है। तो ईच एक ऐसा प्रोनाउन है, ईच हो गया, एवरी हो गया, आइदर हो गया, नाइदर हो गया, ये चार होते हैं। इनके बाद जो वर्ब आती है, जब ये प्रोनाउन की तरह यूज़ होते हैं, ठीक है, तो इसके बाद प्रीपोजिशन वो हेल्पिंग वर्ब आती है हैज़, मतलब कि सिंगुलर, ठीक है। तो ईच वन ऑफ द इंजीनियर्स हैज़ कन्फर्म्ड, इंजीनियर्स के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं लगाएंगे, वर्ब नहीं लगाएंगे, ईच के अकॉर्डिंग लगाएंगे, ईच वन, हर एक इंजीनियर्स ने बोल दिया हुआ है, ठीक है, हर एक इंजीनियर ने बोल दिया हुआ है, कह लीजिए, ठीक है, तो यहाँ पे हैज़ आना चाहिए था। नेक्स्ट, व्हेन आई सॉ द beggar इन देयर पिटिएबल कंडीशन आई कुड नॉट हेल्प टू क्राई। सबसे पहली बात तो यहाँ पे बेगर की स्पेलिंग देख लीजिए, BEGGAR, बहुत लोग गलती करते हैं, ठीक है, एक बार एसएससी ने पूछी भी हुई है ये स्पेलिंग, ठीक है, यहाँ पे ए लगा दिया, यहाँ पे ई लगा दिया, क्योंकि बहुत बार आदत होती है लास्ट में ER लगाने की, ठीक है। ओके, व्हेन आई सॉ द beggar इन दैट पिटिएबल कंडीशन आई कुड नॉट हेल्प टू क्राई, ठीक है। अब ये देखिए, इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा, आई कुड नॉट हेल्प, या फिर आई कैन नॉट हेल्प अगर प्रेजेंट में होता है, व्हेन आई सी द beggar, ठीक है। तो जब भी कुड नॉट हेल्प आएगा तो उसके बाद वर्ब का इन्फिनिटिव केस नहीं लगेगा, लगेगा क्या, जीरंड केस, GUREND। जीरंड का केस क्या होता है, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ING काम किसका करेगा, नाउन का, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, व्हेन आई सी द beggar, जब मैंने beggar को देखा, उसकी कंडीशन कैसी थी, एकदम पिटिएबल, दयनीय कंडीशन थी, बहुत ही घटिया कंडीशन थी, ठीक। आई कुड नॉट हेल्प क्राइंग, मैं अपने आप को रोने से नहीं रोक पाया, ठीक है। आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं अगर प्रेजेंस में, व्हेन आई सी द कपिल शर्मा शो आई कैन नॉट हेल्प लाफ, नहीं, आई कैन नॉट हेल्प लाफिंग, ओके। ऐसे करके इस सेंटेंस को कंप्लीट करेंगे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल लगी होगी। तो हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट स्लाइड में। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। थैंक यू।